हेलो एवरीवन, आई एम पूनम एंड यू ऑल आर वेलकम टू माय चैनल पूनम्स फूड रेसिपी। आज मैंने पिज़्ज़ा बॉम्ब बनाया है, जिसे हम पिज़्ज़ा पॉप्स भी कह सकते हैं, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पिज़्ज़ा बॉम्ब बनाने के लिए मैंने एक बाउल में 1 कप मैदा और 2 चम्मच बारीक वाली सूजी ली है। नेक्स्ट मैंने लिया है 2 चम्मच दही और थोड़ा सा नमक। फिर मैंने लिया है 1 चुटकी सोडा और पानी डाल के सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमें इसका डो नीट करना है। तो जैसे हम चपाती के लिए डो नीट करते हैं, उससे थोड़ा सा सॉफ्ट नीट करेंगे। आप चाहे तो इसमें पानी की जगह दूध भी यूज़ कर सकते हैं। जब हम पिज़्ज़ा का डो नीट करते हैं तो उसे ज़्यादा ही नीट करते हैं, तो इस डो को भी हमें 2 से 3 मिनट के लिए नीट करना है। अब इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग के लिए एक बाउल में एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक बारीक कटी हुई प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, एक कद्दूकस किया हुआ गाजर, एक बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी प्याज। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने लिया है 1 टेबलस्पून पिज़्ज़ा सॉस, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। लगभग 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स, आपको जितना तीखा पसंद है उसके हिसाब से ले लीजिए। फिर मैंने लिया है 1 टेबलस्पून मिक्स हर्ब। फिर मैंने लिया है 1 टेबलस्पून केचप, जो कि तीखापन को बैलेंस करेगा, और 1 टेबलस्पून शेजवान सॉस। मैंने जो इंग्रेडिएंट्स यहाँ ऐड किए हैं, अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं और अपने पसंद की चीज़ें यहाँ ऐड कर दीजिए। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। लास्ट में मैंने ग्रेटेड चीज़ ऐड की है। आप मोज़रेला या चेडार चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। फिलिंग में मैंने 3 क्यूब ग्रेट किए हैं। फिलिंग को फिर से मिक्स करेंगे ताकि चीज़ पूरी फिलिंग में अच्छे से मिक्स हो जाए और हर बाइट में हमें चीज़ का टेस्ट आए। और ये हमारी फिलिंग रेडी है। यहाँ कोटिंग के लिए मैंने मैगी यूज़ की है। मैगी को ऐसा छोटा छोटा तोड़कर ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहें तो ब्रेड क्रम्स यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ मैगी यूज़ की है ताकि पिज़्ज़ा बॉम्ब में कुछ नया टेस्ट आए। और ये हमारी मैगी ग्राइंड होके पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो गई है। इस पाउडर को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस मैगी पाउडर को हम कोटिंग के लिए बाद में यूज़ करेंगे, तो इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हमें स्लरी बनानी है, तो बाउल में 1 टेबलस्पून मैदा या कॉर्नफ्लोर लेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और पानी डाल के उसका स्लरी बनाएंगे। स्लरी लम्स फ्री होनी चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ी और ना ज़्यादा पतली, बस ऐसे कि इस तरीके से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हो। स्लरी को भी हम साइड में रख देंगे। और ये डो जिसे हमने नीट किया था, उसे 10 मिनट हो चुके हैं, तो इसका एक पार्ट लेंगे और इसे हम रोल करेंगे। इससे हमें छोटी चपाती रोल करनी है, तो मीडियम साइज का ही डो लेंगे। चपाती हमें पतली ही रोल करनी है। कॉर्नर वाला जो पार्ट है उसे हम पतला ही रोल करेंगे और जो सेंटर वाला पार्ट है उसे हमें मोटा रखना है। चपाती के सेंटर में लगाने के लिए मैंने पिज़्ज़ा सॉस और केचप का मिक्सचर रेडी किया है। पिज़्ज़ा जैसा सेम टेस्ट देने के लिए इस मिक्सचर को चपाती में अच्छे से अप्लाई करेंगे और अब स्टफिंग के 2 से 3 चम्मच सेंटर में रख देंगे। अब इस चपाती को हमें इस तरीके से कवर करना है। सारे साइड की चपाती लेके इस तरीके से हमें पैक कर देना है। जब ये पैक हो जाए तो हल्के हाथों से इसे प्रेस करते हुए राउंड शेप दे देंगे। पिज़्ज़ा बॉल को इस स्लरी में डिप करना है, तो पहले इस स्लरी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस पिज़्ज़ा बॉल को स्लरी में डिप करेंगे और अच्छे से कोट करेंगे। स्लरी में डिप करने के बाद हमें इस बॉल को मैगी से बनाए हुए पाउडर से कोट करना है। तो इस तरह मैगी पाउडर को बॉल में चारों तरफ लगाकर अच्छे से कोट कर लेंगे। मैगी पाउडर से कोट करने से हमारे पिज़्ज़ा बॉम्ब में क्रिस्पी और क्रंचीनेस आएगा। कोट करने के बाद जो एक्स्ट्रा पाउडर है उसे हम डस्ट कर लेंगे। सेम तरीके से हम सारे पिज़्ज़ा बॉम्ब को स्लरी में डिप करेंगे और मैगी पाउडर से कोट कर लेंगे। और ये हमारे पिज़्ज़ा बॉम्ब फ्राई होने के लिए रेडी है। और यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल को पहले ही गर्म कर लिया है। अब इस गर्म ऑयल में हम केयरफुली पिज़्ज़ा बॉम्ब को फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम लो रखेंगे और इस बॉम्ब को पहले एक साइड से हल्का सा ब्राउन होने देंगे और फिर पलटकर इसे दूसरे साइड से भी फ्राई करेंगे। इसी तरीके से पिज़्ज़ा बॉम्ब को पलटते हुए दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। आप देख सकते हैं पिज़्ज़ा बॉम्ब का कलर चेंज होकर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इस स्टेज पे हमें सारे बॉल्स को कढ़ाई से निकाल लेना है। सेम तरीके से सारे पिज़्ज़ा बॉम्ब को भी फ्राई कर लेंगे। और ये हमारे पिज़्ज़ा बॉम्ब फ्राई होकर रेडी है। और यहाँ मैं पिज़्ज़ा बॉम्ब के ऊपर थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ गार्निशिंग के लिए।
तो पिज़्ज़ा बॉम हमारा तैयार है। आप सर्व कर सकते हैं केचप के साथ, मायो के साथ या अलग अलग डिप के साथ। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च आप अवॉइड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारा पिज़्ज़ा बॉम कितना डिलीशियस और यमी बन के रेडी हुआ है। तो आप भी अपने घर पे ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। हिट द लाइक button if you like this recipe. Have an amazing time with this beautiful and delicious pizza bomb at your home. Thank you.